नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल सरकारी प्रूडेंस 371 पर। जी हाँ साथियों, जैसा कि आप सभी को पता है एचपी पंचायत सेक्रेटरी का जो टाइपिंग टेस्ट का एडमिट कार्ड है वो जारी कर दिया गया है। सभी बच्चों को मैं बता देना चाहता हूँ, तो स्टेप बाय स्टेप आप वीडियो को पूरा देखें। और आइए मैं बताता हूँ कि आपको एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड करना है, आप कौन सा साइट पर मिलेगा एडमिट कार्ड। तो सारे बच्चे जो भी चैनल और वीडियोस देखते रहे वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। मैं इसके बाद जो भी आपका टाइपिंग टेस्ट का जब कट ऑफ है सारा अपडेट मैं आपको इस वीडियो में लाता रहूँगा, ठीक है। तो चैनल सब्सक्राइब कर लें। तो सबसे पहले आपको क्रोम ब्राउज़र में आ जाना है, वहाँ पे लिखना है एचपी पंचायत। एचपी पंचायत सेक्रेटरी के बाद आपको कहाँ जाना है, सबसे नीचे आ जाना है। यहाँ पे आ जाना है एचपी पंचायत पे। और देखिए साथियों, ये डेस्कटॉप मोड में आपको खोल के रखना है। अब यहाँ पर कुछ इंटरफेस दिख रहा है, आपको नहीं दिख पा रहा है एडमिट कार्ड का जो इंटरफेस है दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं। यहाँ पे अपडेट है, अनाउंसमेंट, पब्लिकेशंस, शीम डाउनलोड, कंटेंट डिटेल्स। अब आप देख सकते हैं सबसे किनारे में आपको यहाँ दिख रहा है एडमिट कार्ड। क्या दिख रहा है यहाँ पे? एडमिट कार्ड। तो सही सुना है, बिल्कुल एडमिट कार्ड। तो इस सेक्शन पे आप क्लिक करेंगे, ठीक है। तो स्टेप बाय स्टेप देखें, वीडियो को पूरा वॉच करें। अब यहाँ पे देखो दिख रहा होगा यहाँ पे आपको एडमिट कार्ड फॉर टाइपिंग टेस्ट फॉर पंचायत सेक्रेटरी। तो सभी बच्चे यहाँ पे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे जो आपका पोस्ट है पंचायती राज का, कैंडिडेट नेम जैसे मैंने आशीष चौहान लिखा, फादर्स नेम ये लिखा, ठीक है बच्चों। तो ये देखिए नेम नॉट मैच्ड, मतलब नेम मैच नहीं है। मैंने इसका फॉर्म नहीं भरा था, ठीक है, झूठ क्यों बोलूँ आपसे। परंतु जब अगर आपने सभी बच्चों ने फॉर्म सही भरा होगा तो पापा का नाम और अपना नाम डाल के ही आपका एडमिट कार्ड शो हो जाएगा, ठीक है। तो साथियों इस तरीके से स्टेप बाय स्टेप आपको एडमिट कार्ड चेक करना है अपना, ठीक है। वीडियो अच्छा लगा है दोस्तों तो वीडियो को प्यार देना, लाइक करना, सब्सक्राइब करना। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।